क्या आपको भी तीखा खाना खाते ही हिचकी आने लगती है? चलिए जानते हैं क्यों। तो सुनिए, जब हम मसालेदार या मिर्च वाला खाना खाते हैं, तो उसमें मौजूद कैप्साइसिन नाम का रसायन हमारे गले और पेट की नसों को झटका देता है। ये झटका डायाफ्राम तक पहुंचता है। डायाफ्रेम यानी मांसपेशी जो हमें सांस लेने में मदद करती है। और जब ये डायाफ्राम अचानक सिकुड़ता है, तो हिचकी निकलती है। अगर आप पानी पी लें या कुछ मीठा खा लें, तो ये असर शांत हो जाता है और हिचकी रुक जाती है। तो अगली बार जब तीखा खाएं और हिचकी आए, समझ जाइए आपके शरीर की अलार्म बेल बज गई है।